अस्सलाम वालेकुम। इंसान की ना 10 हकीकतें, जितना अमीर होगा उतना कंजूस होगा, जितना खामोश होगा उतना ख़तरनाक होगा, जितना संजीदा होगा उतना गहरा होगा, जितना खूबसूरत होगा उतना नखरीला होगा, जितना खुश होगा उतना जाली होगा, जितना नरम होगा उतना मीना होगा, जितना जज्बाती होगा उतना ही सच्चा होगा, जितना बातूनी होगा उतना ही बेवकूफ़ होगा, जितना ताकतवर होगा उतना ही बेरहम होगा, जितना मीठा होगा उतना ही धोखेबाज होगा। खुश रहें, आबाद रहें।